पास Realme GT7 है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप बैकग्राउंड नॉइस रिडक्शन कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। अपनी इनकमिंग कॉल को शार्प एंड क्लियर करने के लिए आप यहाँ पे डायलर पे जाएँगे। इस टाइप से ऑप्शन आएगा, 3 डॉट पे जाके सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। अब आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ऊपर ही आप क्लिक कर लेंगे। नॉइस रिडक्शन आपका ऑन रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, अगर ये ऑफ है गलती से ऐसा मिला तो आप यहाँ पे इसे ऑन कर देंगे। तो यहाँ पे जो भी थोड़ी-सी खटपट की आवाज़ आती है बैकग्राउंड में, आपकी वॉइस के अलावा बाकी की बैकग्राउंड वॉइस को वो कम कर देता है और बहुत कम होती है तो उसको बंद कर देता है, वो आती ही नहीं है। तो एकदम क्लियर एंड क्रिस्टल आपकी वॉइस जाती है जब कॉल वगैरह पे रहते हैं आप। तो ऐसे करके आप इसको यूज़ कर लेंगे और बैक कर लेंगे। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।